संबलपुर पुलिस पक्षरु बड़ धरणर चढ़ाऊ करा 5000 कप सिरप जबत सहित 20 जन को गिरफ्त करा तेबे 5100 बोतल कोरेक्स जबत करिछि बरेपाली पुलिस। कटकरू संबलपुर को पिकअप वैन रे आसीथिला एही कप सिरप। खबर पाई चढ़ाऊ करिथिला पुलिस कप सिरप सहित एक कार मध्य जबत करा गिरफ 20 जन मध्यरु 5 जन मुख्य कार्पोरेटदार बोली कहिसंते संबलपुर एसपी। जबत कप सिरपर मूल्य 10 लाख टंकार अधिक हेबो। केवल कार्यानुष्ठान नुहे संपृक्त व्यक्ति संपत्ति बाज्याप्ति पाई प्रक्रिया आरंभ हेबो बोली एसपी कहिसंते। फेस्टिवल सीजन में जो कप सिरप को लेके सबू जिले चलुंट और ओडिशा सरकार ने भी प्राथमिकता रही सबुतारे कि आप देखते तमिलनाडु में भी कप सिरप रिलेटेड बहुत गुड़ा बेआईन फैक्ट्रीटा निर्मित होती। तो बरेपल्ली पुलिस स्टेशन में गोटे इन्स्पेक्टर टीम भल काम कर आगर आम नोटिस देलु कि फेस्टिवल सीजन में कड़ाकड़ी हो से हिसाब से आम गोटे केस रजिस्टर हो पाखापाखि आम 20टा एक्यूज को अरेस्ट कर गोटे पिकअप और गोटे स्विफ्ट डिजायर हिसाब से एस्कॉर्ट करके कटक रू से मालटा आनी एठा से लोकल छोटे छोटे डिस्ट्रीब्यूटर को से आइडेंटिफाई कर से आसिक मालटा समूह पाड़ा बिक्री कर प्लान थिला। से प्लान अनुसार अच्छी लोकेश प्रधान महेंद्र किसान प्रभात होई अमोद कराली और मनीष सिंह 5टा लोक मैंने कटक जाते गोटे पिकअप लेके जाते गोटे एस्कॉर्ट हिसाब से गोटे स्विफ्ट डिजायर गाड़ी भाड़ा को लेकिन जाते। तो पाखापाखि 15 लाख टंकार से मार्केट वैल्यू अनुसार 5000 कप सिरप बोतल से आनी।